अथ श्रीयोगवसिष्ठे उपशमप्रकरणे पञ्चमः सर्गः श्रीवसिष्ठोवाच इदमुत्तमसिद्धान्तसुन्दरम् सुन्दराकृते उपशान्तिप्रकरणम् शृणुष्वावहितोहितम् दीर्घसंसारमायेयम् रामराजसतामसैः धार्यते जन्तुभिर्नित्यम् सुस्तम्भैरिव मण्डपः सत्त्वस्य जातिभिर्धीरैस्त्वादृशैर्गुणवृङ्घितैः हेलया त्यज्यते पक्वा मायेयं त्वगिवोरगैः ये सत्त्वजातयः प्राज्ञास्तथा राजससात्विकाः विचारयन्ति ते साधो जगत्पूर्वपरम्पराम् शास्त्रसज्जनसत्कार्य सङ्गेनोपहतैनसाम् सारावलोकिनी बुद्धिर्जायते दीपिकोपमा स्वयमेव विचारेण विचार्यात्मानमात्मना यावन्नाधिगतम् ज्ञेयम् तावदधिगम्यते प्रज्ञावताम् नयवताम् धीराणाम् कुलशालिनाम् जात्या राजससत्त्वानाम् मुख्यस्त्वम् रघुनन्दन स्वयमालोकय प्राज्ञ संसारम्भदृष्टिषु किं सत्यं किमसत्यं वा भव सत्यपरायणः आदावन्ते चयन्नास्ति कीदृशी तस्य सत्यता आदावन्ते चयन्नित्यम् तत्सत्यम् नाम नेतरत् आद्यन्तासन्मये यस्य सज्जते मनः तस्य मुग्धपशोर्जन्तोर्विवेकः केन जन्यते जायते मन एवेह मन एव विवर्धते सम्यग्दर्शनदृष्ट्या तु मन एव हि मुच्यते श्रीराम उवाच ज्ञातमेतन्मया ब्रह्मन् यथास्मिन्भुवनत्रये मन एव हि संसारि जरामरणभाजनम् यस्तस्योत्तरणोपायस्तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम् हार्दम् तमस्त्वयार्केण राघवाणाम् विनाश्यते वाचो पूर्वम् राघवशास्त्रेण वैराग्येण परेण च तथा सज्जनसङ्गेन नीयताम् पुण्यताम् मनः सौजन्योपहितम् चेतो यदा वैराग्यमागतम् तदानुगम्या गुरवो विज्ञानगुरवोऽपिये ततस्तस्योपदिष्टेन कृत्वा ध्यानार्चनादिकम् क्रमेण पदमाप्नोति तद्यत् परमपावनम् विचारेण वदातेन पश्यत्यात्मानमात्मना इन्दुना शीतलेनान्तर्विश्वम् खमिव तेजसा तावद्भवमहाम्भोधौ जनस्त्रिणवदुह्यते विचारतटविश्रान्ति मेति यावन्न चेतसा विचारेण परिज्ञातवस्तुनोऽस्य जनस्य धीः सर्वानधः करोत्याधीन् सौम्याम्भ इव वालुकाः इदम् रुक्ममिदम्भस्म परिज्ञातमिति स्फुटम् न यथा हेमकारस्य हेमज्ञानात्मनस्तथा अक्षयोऽयम् अनागात्मा स्वात्मन्यवगते चिरम् भवतीति नरस्येह मोहस्यावसरः कुतः अपरिज्ञातसारे हि मनोऽन्तर्यदिमुह्यते ज्ञातसारे त्वसन्दिग्धमसति किल मूढता हे जना अपरिज्ञात आत्मा वो दुःखसिद्धये परिज्ञातस्त्वनन्ताय सुखायोपशमाय च मिश्रीभूतमिवानेन देहेनोपहतात्मना व्यक्तीकृत्य स्वमात्मानम् स्वस्था भवतमाचिरम् देहेनास्य न मनागे मनागेवामलात्मनः हेम्नः पङ्कलवेनेव तद्गतस्यापि मानवाः पृथगात्मा पृथग्देही जलपद्मलवोपमौ ऊर्ध्वबाहुर्विरौं्येष न च कश्चिच्छृणोति मे जडधर्मि मनो यावद्गर्तकच्छपवत्स्थितम् भोगमार्गवदामूढम् विस्मृतात्मविचारणम् तावत् संसारतिमिरम् सेन्दुनापि स वह्निना अर्कद्वादशकेनापि मनागपि न भिद्यते सम्प्रबुद्धे हि मनसि स्वाम् विवेचयति स्थितिम् नैषमर्कोदय इव तमोहार्दम् पलायते नित्यमुत्तमबोधाय योगशय्यागतम् मनः बोधयेद्भवभेदाय भवो ह्यत्यन्तदुःखदः यथा रजोभिर्गगनम् यथा कमलमम्बुभिः न लिप्यते हि संश्लिष्टैर्देहैरात्मा तथैव च कर्दमादियथाहेम्ना श्लिष्टिमेति पृथक् स्थितम् नान्तः परिणतिम् याति जडो देहस्तथात्मना सुखदुःखानुभावित्वमात्मनीत्यबुध्यते असत्यमेव गगने बिन्दुताम्लानते यथा सुखदुःखेन देहस्य सर्वातीतस्य नात्मनः एते ह्यज्ञानकस्यैव तस्मिन्नष्टे न कस्यचित् न कस्यचित् सुखम् किञ्चिद्दुःखम् च न च कस्यचित् सर्वमात्ममयम् मनन्तं पश्य राघव इमायाः परिदृश्यन्ते वितताः सृष्टिदृष्टयः पयसीव तरङ्गास्ते पिच्छम् व्योम्नी चात्मनि यथा मणिर्ददात्यात्मच्छायाः स्वयमकारणम् तेजोमयिस्तथैवायमात्मा सृष्टिः प्रयच्छति आत्मा जगत्सुमते नैकम् न द्वैतमप्यसत् आभासमात्रमेवेदमित् सम्प्रति जृम्भते समस्तम् खल्विदम् ब्रह्म माततम् अहमन्यदिदम् दिति भ्रान्तिम् त्यजानघ तते ब्रह्मघने नित्ये सम्भवन्ति न कल्पनाः विच्छित्तयः पयो यथा राम न सन्मयाः एकस्मिन्नेव सर्वस्मिन् परमात्मनि वस्तुनि द्वितीया कल्पना नास्ति बह्नौ हिमकणा यथा भावयन्नात्मनात्मानम् चिद्रूपेणैव चिन्मयम् ऋयूज्ज्वलमये ह्यात्मा स्वयमात्मनि जृम्भते न शोकोऽस्ति न मोहोऽस्ति न जन्मास्ति न जन्मवान् यदस्तीह तदेवास्ति विज्वरो भव राघव निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थो निर्योगक्षेम आत्मवान् अद्वितीयोऽिशोकात्मा विज्वरो भव राघव समः स्वस्थः स्थिरमतिः शान्तशोकमना मुनिः मौनी वरमणिः स्वच्छो विज्वरो भव राघव विविक्तः शान्तसङ्कल्पो धीरधीर्विजिताशयः यथा प्राप्तानुवर्ती च विज्वरो भव राघव बीतरागो निरायासो विमलो भी बीतकल्मषः नादाता नापरित्यागे विज्वरो भव राघव विश्वातीतपदम् प्राप्तः प्त प्राप्त प्राप्तव्यपूरितः पूर्णार्णवद वदक्षुब्धो विज्वरो भव राघव विकल्पजालनिर्मुक्तो मायाञ्जन विवर्जितः आत्मनात्मनि तृप्तात्मा विज्वरो भव राघव अनन्तापारपर्यन्त बपुरात्मविदाम्बर धराधरशिरो धीरो विज्वरो भव राघव यथा प्राप्तानुभवनात् सर्वतरानभिवाञ्छनाद् त्यागादानपरित्यागाद् विज्वरो भव राघव आत्मन्येवात्मनौदार्यम् भज पूर्णमिवार्णवः आत्मन्येवात्मनाह्लादम् भज पूर्णेन्दुबिम्बवत् नासत्यरूप ना मनुधावति तज्यः तज्योऽसि शान्तकलनोऽसि निरामयोऽसि नित्योदितोऽसि भवसुन्दरशान्तशोकः सुन्दरशान्तशोकः एकातपत्रमवनौ गुरुणोपदिष्टम् सम्यक् सुपालय चिरम् समयेह दृष्ट्या राज्यं समस्तगुणरञ्जितराजलोकस्त्यागो न युक्त इह कर्मसु नापि रागः इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारमायणे वाल्मीकिये मोक्षोपायेषु उपशमप्रकरणे प्रशमोपदेशो नाम पञ्चमः स्वर्ग अब उपशम प्रकरण के पांचवें सर्ग में संसार रूपा माया का मिथ्यात्व प्रतिपादन किया गया है और फिर साधना का क्रम बताया गया आत्मा के अज्ञान से ही दुख होता है और ज्ञान से ही सुख होता है यह बात बताई गई है आत्मा की निर्लेपता और जगत की असत्ता का प्रतिपादन भी किया गया है श्री वशिष्ठ जी ने कहा हे hey, परम सुंदर आकृति वाले रघुनंदन अब तुम सावधान होकर इस उपशम प्रकरण को सुनो जो उत्तम सिद्धांतों के कारण सुंदर और मोक्षप्रद होने के कारण हित कारक है हे श्री राम जैसे सुदृढ़ खम्बे मंडप को धारण करते हैं उसी तरह राजस तामस जीव सदा इस विशाल संसार माया को धारण करते हैं शास्त्रों के अभ्यास तथा साधु पुरुषों के संग एवं सत्कर्मों के अनुष्ठान से जिनके पाप नष्ट हो गए हैं उन्हीं पुरुषों के अंतकरण में प्रज्वलित दीपक के समान सार वस्तु का दर्शन कराने वाली उत्तम बुद्धि उत्पन्न होती है स्वयं ही विवेक विचार द्वारा अपने स्वरूप की पर्यालोचना करके जब तक उसका यथार्थ ज्ञान नहीं प्राप्त किया जाता तब तक ज्ञ वस्तु की उपलब्धि नहीं होती जो वस्तु आदि और अंत में भी नहीं है उसकी सत्यता कैसी है अर्थात वो सत्य नहीं है जो वस्तु आदि और अंत में भी नित्य है वही सत्य है दूसरी नहीं आदि और अंत में भी जिसकी सत्ता नहीं है ऐसी मिथ्या वस्तु में जिसका मन आसक्त होता है उस मूढ़ पशुतुल्य जंतु के हृदय में किस उपाय से विवेक पैदा किया जा सकता है अर्थात विवेक पैदा नहीं किया जा सकता इसलिए हे रघुनंदन पहले शास्त्र के अभ्यास से उत्तम वैराग्य से तथा सत्पुरुषों के संग से मन को पवित्र करना चाहिए सौजन्य से युक्त चित्त जब वैराग्य को प्राप्त हो जाए तब शास्त्रों के ज्ञान विज्ञान से गौरवशाली गुरुजनों का अनुसरण करना चाहिए फिर गुरुदेव के बताए हुए मार्ग से पहले सगुण परमेश्वर का ध्यान पूजन आदि करे इस प्रकार करने से साधक उस परम पावन परमात्म पद को प्राप्त होता है अपने अंतकरण में निर्मल विचार के द्वारा स्वयं ही आत्मा का साक्षात्कार करे मनुष्य तब तक संसार रूपी महासागर में तिनके के समान बहता रहता है जब तक वह बुद्धि रूपी नौका द्वारा विचार रूपी तट पर पहुंचकर स्थिर नहीं हो जाता जिसने विवेक विचार के द्वारा जानने योग्य वस्तु को जान लिया है उस पुरुष की बुद्धि उसकी सारी मानसिक चिंताओं को उसी तरह शांत कर देती है जैसे सुस्थिर जल बालू के कणों को नीचे दबा देता है जैसे सुवर्ण का ज्ञान रखने वाला सुनार राख में पड़े हुए सोने को यह सोना है और यह राख है इस तरह साफ साफ अलग अलग समझ लेता है अतः उसे सुवर्ण की अप्राप्ति के कारण होने वाला मोह नहीं सताता उसी तरह यह जीव चिरकाल तक विचार द्वारा अपने स्वरूप का परिज्ञान कर लेने पर स्वतः अपने अविनाशी स्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाता है इस दशा में उसके लिए यहां मोह का कोई अवसर नहीं रह जाता जिस पुरुष ने तत्व का यथार्थ ज्ञान नहीं प्राप्त किया है उसका मन यदि मोहग्रस्त है तो हो किंतु जिसे सार तत्व का यथार्थ ज्ञान हो चुका है उसमें तो मूढ़ता की संभावना ही नहीं है यह बात निश्चित रूप से कही जा सकती है हे जगत के लोगों जिसका यथार्थ ज्ञान नहीं हुआ है वह आत्मा ही तुम्हारे दुखों की सिद्धि का कारण है यदि उसका ठीक ठीक ज्ञान हो जाए तो वह तुम्हें अक्षय सुख एवं शांति दे सकता है हे मनुष्यों जिसने आत्मा पर आवरण डाल रखा है ऐसे इस शरीर से मिले जुले हुए से अपने आत्मा का विवेक द्वारा साक्षात्कार करके तुम लोग शीघ्र स्वस्थ हो जाओ हे मानवो जैसे कीचड़ में गिरे होने पर भी सोने का उस कीचड़ के साथ तनिक भी संबंध नहीं रहता उसी प्रकार इस निर्मल आत्मा का देह के साथ थोड़ा सा भी संबंध नहीं है प्रबुद्ध हुआ मन जब अपनी पारमार्थिक स्थिति को मिथ्याभूत प्रपंच से पृथक करके देखता है तब हृदय का अज्ञानांधकार उसी प्रकार भाग जाता है जैसे सूर्योदय होने पर रात्रि का अंधेरा दूर हो जाता है जैसे धूल से आकाश और जल से कमल लिप्त नहीं होता उसी प्रकार शरीरों के संबंध होने पर भी आत्मा उनसे लिप्त नहीं होता जैसे नेत्र दोष के कारण आकाश में बिंदुओं के समान आकृति वाले तिरमिरे दिखाई देते हैं और आकाश के निर्मल होने पर भी उसमें मलिनता की प्रतीति होती है उसी प्रकार आत्मा में सुख दुख का अनुभव मलिन बुद्धि वृत्ति रूप अज्ञान के कारण ही होता है सुख और दुख न तो जड़ देह के धर्म हैं और न सर्वातीत विशुद्ध आत्मा के ये तो अज्ञान के कारण ही अज्ञानी के अनुभव में आते हैं और यथार्थ ज्ञान के द्वारा अज्ञान का नाश हो जाने पर किसी के भी अनुभव में नहीं आते हे रघुनंदन वास्तव में न तो किसी को कुछ सुख है और न किसी को कुछ दुख ही है सबको शांत अनंत आत्मस्वरूप ही देखो ये जो विस्तृत सृष्टियों के दर्शन होते हैं इन्हें जल में तरंगों और आकाश में मोर पंखों के समान आत्मा में ही देखना चाहिए अर्थात जैसे जल ही तरंग रूप में दिखता है उसी प्रकार ब्रह्म ही जगत के रूप में दृष्टिगोचर होता है तथा जैसे नेत्रों के दोष से मनुष्य को आकाश में मयूर सा दिखाई देता है पर वास्तव में वह वहां होता नहीं उसी प्रकार यह संसार वस्तुतः न होने पर भी अज्ञान के कारण परमात्मा में दिखता है सच्ची बात तो यह है कि एकमात्र ब्रह्म के सिवा दूसरी कोई वस्तु है ही नहीं शुद्ध बुद्धि वाले रघुनंदन आत्मा और जगत न तो एक हैं और न अनेक ही हैं क्योंकि जगत असत है अर्थात ब्रह्म के सिवा दूसरी कोई वस्तु न होने से द्वैत भी नहीं है तथा ब्रह्म से संसार पृथक दिखता है इसलिए एक भी नहीं कहा जा सकता वास्तव में अज्ञान के कारण अज्ञानी को बिना हुए ही यह संसार प्रतीत हो रहा है हे निष्पाप श्रीराम यह सब निश्चय ही ब्रह्म है इस प्रकार सब परमात्मा ही है वही सर्वत्र व्याप्त हो रहा है मैं पृथक हूँ और यह जगत मुझसे पृथक है इस भ्रमपूर्ण कल्पना का परित्याग करो जैसे अग्नि में हिमकण की कल्पना नहीं हो सकती उसी प्रकार एकमात्र अद्वितीय सर्वस्वरूप सच्चिदानंद घन तत्व में उससे भिन्न दूसरी वस्तु की कल्पना ही नहीं हो सकती हे रघुनंदन इस परमात्मा में न शोक है न मोह है न जन्म है और न कोई जन्म लेने वाला ही है यहां जो है वही है ऐसा निश्चय करके तुम सुख दुख आदि द्वंद्वों से रहित नित्य सत्व में स्थित योगक्षेम से रहित अद्वितीय शोकशून्य और संतापहीन हो जाओ परम सुंदर श्री राम इस समस्त विस्तृत संसार की रचना असत्य रूप है इसकी असत्यता को जानने वाला तत्वज्ञानी पुरुष इस मिथ्याभूत प्रपंच के पीछे पीछे नहीं दौड़ता तुम तत्वज्ञ हो तुम्हारी कल्पनाएं शांत हैं तुम रोग दोष से रहित हो और नित्य प्रकाशस्वरूप हो अतः शोक शून्य हो जाओ अपने समस्त गुणों से राजाओं तथा प्रजाजनों को आनंदित करते हुए तुम इस भूतल पर पिता के दिए हुए इस एक छत्र राज्य का चिरकाल तक सर्वत्र समतापूर्ण दृष्टि के द्वारा भली भांति पालन करते रहो यहाँ कर्मों का न तो त्याग उचित है और न उनमें राग होना ही उचित है इस प्रकार वाल्मीकि प्रोक्त वाशिष्ठ महारामायण के देवदूतोक्त मोक्षोपायों में उपशम प्रकरण में प्रशम का उपदेश करने वाला प्रशांत वृत्ति का उपदेश करने वाला ये पांचवा सर्ग पूरा हुआ